फ्रेंड्स, आज हम लोग जॉन कीट्स, जिनका जन्म 1795 में हुआ था और जिनकी डेथ 1821 में हुई थी, उनकी प्रसिद्ध पोएम ला बेल डेम सेंस मर्सी के बारे में पढ़ेंगे। ला बेल डेम सेंस मर्सी ये फ्रेंच टाइटल है और इसका इंग्लिश मीन्स होता है अ ब्यूटीफुल लेडी विथआउट मर्सी, एक दयाहीन सुंदर स्त्री। इस पोएम में कवि जो है पहले नाइट से कुछ क्वेश्चन करता है और बाकी 3 स्टेंजा के बाद नाइट उनका उत्तर देता है। कवि नाइट से पूछता है, ओ व्हाट कैन एल थी नाइट एट आर्म्स एलोन एंड प्लेनली लोटरिंग, द सिज हैज़ विदर्ड फ्रॉम द लेक एंड नो बर्ड सिंग। कवि कहता है, ओ व्हाट कैन एल थी, एल माने पीड़ा, हे नाइट एट आर्म्स माने हथियारों से सुसज्जित सरदार, हे हथियारों से युक्त सरदार, तुम्हें कौन सी पीड़ा है। एलोन माने अकेले, पेनली माने पीले पड़कर, लोटरिंग माने घूमना, तुम अकेले और पीले पड़कर इस तरह क्यों घूम रहे हो। द सिज हैज़ विदर्ड, द सिज माने झाड़ी, हैज़ विदर्ड माने सूख गई है, फ्रॉम द लेक माने झील के पास की, एंड नो बर्ड सिंग और यहाँ कोई चिड़िया गा नहीं रही है। झील के पास की झाड़ियाँ सूख गई हैं और यहाँ पे कोई चिड़िया गा नहीं रही है, यानी यहाँ पे कोई नहीं है, तो तुम यहाँ पर क्यों अकेले मारे मारे घूम रहे हो। सेकेंड स्टेंजा में कभी पूछता है नाइट से, ओ व्हाट कैन एल थी नाइट एट आर्म्स सो हैगर्ड एंड सो वो बिगोन, द स्क्वेरल गैनरी इज फुल एंड द हार्वेस्ट डन। ओ व्हाट कैन एल थी, एल माने पीड़ा, थी माने तुमको, नाइट एट आर्म्स माने हथियारों से युक्त सरदार, हथियारों से युक्त सरदार तुम्हें कौन सी पीड़ा है। सो हैगर्ड, सो हैगर्ड, हैगर्ड माने परेशान या थके हुए, सो वो माने दुख से, बिगोन माने भरे हुए, तुम इतने थके हुए और दुख से भरे हुए क्यों हो। द स्क्वेरल्स गैनरी इज़ फुल, गिलहरी का, गैनरी माने अनाज भंडार, इस फुल माने भरा हुआ है, गिलहरी का अनाज भंडार भरा हुआ है, एंड द हार्वेस्ट इज़ डन और फसल भी कट चुकी है। नाइट से अगेन क्वेश्चन करता है पोएट, कवि कहता है उससे, आई सी अ लिली ऑन थाई ब्रो विथ एंगस मॉइस्ट एंड फीवर ड्यू एंड ऑन द थाई चिक्स अ फेडिंग रोज फास्ट विदर टू। आई माने मैं, सी मैंने देख रहा हूँ, लिली माने कुमदनी का फूल यानी पसीने की बूंद, ऑन थाई ब्रो मैंने तुम्हारी भौं पर, मैं तुम्हारी भौं पर कुमदनी के फूल जैसी पसीने की बूंद देख रहा हूँ। विथ एंगेस्ट मॉइस्ट, एंगेस माने परेशानी के कारण, मॉइस्ट माने नम पड़ गई, फीवर ड्यू ऐसा लग रहा है जैसे ये माथे पर परेशानी के कारण नमी पड़ गई है या बुखार के कारण कोई पसीने की बूंद आ गई है। एंड ऑन थाई चिक्स फेडिंग रोज, और तुम्हारे जो गाल हैं मुरझाते हुए गुलाब के समान हैं। फास्ट विदर टू, और तेज़ी से सूखते जा रहे हैं, विदर्ड माने सूखना, टू माने भी, तुम्हारे गाल जो है मुरझाते हुए गुलाब के समान तेज़ी से सूखते जा रहे हैं। अब यहाँ पर नाइट जो है चौथे स्टेंजा से कवि को उत्तर देता है कि वह दुखी क्यों है। तो नाइट कहता है, आई मेट ए लेडी इन द मीडोज फुल ब्यूटीफुल फेयरिश चाइल्ड हैज़, हर हेयर वाज लॉन्ग, हर फुट वाज लाइट एंड हर आइज वर वाइल्ड। आई माने मैं, मेट माने मिला, लेडी माने एक महिला से, इन द मीडोज माने घास के मैदान में, मैं घास के मैदान में एक लेडी से मिला, फुल ब्यूटीफुल जो बहुत सुंदर थी, फेयरिश चाइल्ड ऐसा लगता था जैसे परियों की बच्ची हो, हर हेयर वाज लॉन्ग उसके बाल लंबे थे, हर फुट वाज लाइट उसके पैर हल्के थे, यानी वह हल्की धीरे धीरे चल रही थी, एंड हर आइज वर वाइल्ड उसकी आंखें मदमस्त थीं। नेक्स्ट आगे उत्तर देता है नाइट, कवि को उत्तर देता है, आई मेड हर गार्लैंड फॉर हर हेड एंड ब्रेसलेट्स टू एंड फ्रेग्रेंट जोन, सी लुक्ड मी एट मी एज सी डिड लव एंड मेड स्वीट मोन। आई मैंने मैं, मेट मैंने मिला, आई मैंने मैंने, मेड मैंने बनाया, गार्लैंड मैंने हार, फॉर हर मैंने उसके सिर के लिए, मैंने उसके सिर के लिए हार बनाया, एंड ब्रेसलेट टू मैंने कंगन बनवाए, एंड फ्रेग्रेंट जोन मैंने कमर की पेटी बनवाई। सी लुक्ड एट मी एज सी डिड लव, उसने मेरी और ऐसे देखा जैसे मुझसे प्रेम करती हो, एंड मेड स्वीट मोन, मोन माने आहें भरना, और फिर उसने मधुर आहें भरा। आई सेट हर ऑन माई पैसिंग स्टीड, आई माने मैंने, सेट मैंने बिठाया, हर मैंने उसको, पैसिंग मैंने दौड़ते हुए, स्टीड मैंने घोड़े पर, मैंने उसे दौड़ते हुए घोड़े पर बिठाया, एंड नथिंग एल्स सा ऑल डे लॉन्ग, और उसको देखने के अतिरिक्त मैंने सारा दिन कुछ नहीं देखा। साइड लॉन्ग वुड सी बेंड, जब घोड़ा चलता था कभी एक साइड बेंड हो जाती तो झुक जाती थी, कभी दूसरी ओर, एंड सिंग अ फेयरिश सॉन्ग, और एक परियों का गीत गाती थी। सी फाउंड मी रूट्स ऑफ रियली स्वीट एंड हनी वाइल्ड एंड मना ड्यू एंड श्योर इन लैंग्वेज टेंस ही सेड आई लव थी ट्रू। सी माने उसने, फाउंड माने दिया, मी माने मुझको, रूट्स माने जड़े, रियली स्वीट माने कंदमूल की, उसने मुझे मीठे फल की जड़ें खाने के लिए दिया, एंड हनी वाइल्ड और मधुर
या शुद्ध शहद दिया, एंड मनडी मनडी मने अमृत या ईश्वरी भोजन, उसने मुझे खाने के लिए ईश्वरी भोजन दिया। एंड श्योर इन लैंग्वेज स्ट्रेंज शी सेड, और निश्चित रूप से उसने विचित्र भाषा में उससे कहा, आई लव थी ट्रू, मैं तुमसे सच्चा प्रेम करती हूँ। She took me to her elfin grot and there she wept and sighs full sore and there I set her wild eyes with kisses for। She माने वह, took माने ले गई, मी माने मुझको, हर माने अपनी, elfin grot माने छोटी सी गुफा में, फिर वह मुझे अपनी छोटी सी गुफा में ले गई। and there she wept, और वहाँ पे वो रोई, and sigh माने आहें भरी, full sore माने दुख से, और दुख से उसने आहें भरा। and there I set her wild eyes, और फिर मैंने उसकी मदमस्त आँखों को बंद कर दिया, with kisses for, 4 किस लेकर के। आगे नाइट कहता है पोइट से, एंड देयर सी लल्ड मी अस्लीप, एंड मैंने और देर मैंने वहाँ, सी मैंने उसने लल्ड मैंने दुलरा करके, मी मैंने मुझको स्लीप मैंने गहरी नींद में सुला दिया। एंड देयर आई ड्रीम्ड, और वहाँ पे मैंने एक स्वप्न देखा, अब वो बिटाइड जो दुख से भरा हुआ था। द लेटेस्ट ड्रीम आई एवर ड्रीम्ड, अब तक क्या मेरा देखा गया सबसे लेटेस्ट या सबसे ताज़ा स्वप्न है। ऑन द कोल्ड हिल साइड, उस ठंडी पहाड़ी के किनारे। आई सॉ पेल किंग्स एंड प्रिंसेस टू, मैंने पीले पड़े हुए राजाओं राजकुमारों को देखा। पेल वॉरियर्स, पीले पड़े हुए योद्धाओं को देखा। डेथ पेल वर दे ऑल, विमृत तो जैसे सब पीले पड़े हुए थे। दे क्राइड, वे सब चिल्ला रहे थे। ला बेल्डेम सिंस मर्सी, एक दयाहीन सुंदर स्त्री ने, हैथ थीन थ्रॉल, तुमको भी धोखा दिया है। हैथ थी मैंने तुमको, थ्रॉल मैंने धोखा। आई सा देयर स्टर्ड लिप्स, मैंने उनके सूखे हुए ओठों को देखा। स्टर्ड मैंने सूखे, इन द ग्लूम मैंने दुख से, मैंने दुख से भरे हुए उनके सूखे हुए ओठों को देखा। विथ हॉरिड वार्निंग गैप्ड वाइड, हॉरिड मैंने भयभीत होकर, वार्निंग मैंने चेतावनी दे रहे थे, गैप्ड वाइड, और ऐसा लग रहा था उनके ओठ खुल गए थे। एंड आई अवोक, और जब मैं जागा, फाउंड मी हियर, मैंने अपने आप को यहाँ पाया। ऑन द कोल्ड हिल साइड, से ठंडी पहाड़ी के किनारे। एंड दिस इज़ वाई आई सोजर्न हियर, यही कारण है कि मैं यहाँ पर घूम रहा हूँ। एलोन एंड फ्रेंडली लोटरिंग, अकेला और पीला पढ़ करके। दो द सेज विदर्ड फ्रॉम द लेक, यद्यपि झील के पास की झाड़ियाँ सूख गई हैं। एंड नो बर्ड सिंग, और कोई चिड़िया गा नहीं रही है। तो एक्चुअल में ये नाइट कोई नहीं है, ये जॉन किट्स स्वयं है, और जिस लोडी ने जॉन किट्स को धोखा दिया उसका नाम फैनी ब्राउन है। वो उसकी प्रेमिका थी, कभी इस समय दुखी था, तो उसने नाइट को सिंबल बना के पोएम लिखी है। इसका सेंट्रल आइडिया हम लोग देख लेते हैं। द पोएम ला बेल्डेम सिंस मर्सी इज़ कंपोज्ड बाय फेमस रोमांटिक पोएट जॉन कीट्स। ला बेल्डेम सिंस मर्सी पोएम एक प्रसिद्ध रोमांटिक कवि जॉन कीट्स के द्वारा संकलित है। द पोएट लव्ड ए ब्यूटीफुल लेडी, कवि एक सुंदर लेडी से प्रेम करता था जिसका नाम फैनी ब्राउन था। सी डिसीव्ड, उसने उसे धोखा दिया। सो द पोएट डिस्क्राइब्स हिज बिटर एक्सपीरियंस, इसलिए कवि अपना कड़वा अनुभव व्यक्त कर रहा है। इन द फॉर्म ऑफ नाइट, सरदार के रूप में। तो हिम, उसके लिए, ऑल लव इज़ फॉल्स, सारा प्रेम झूठा है। ऑन ऑल ब्यूटी इज डिसेप्टिव, और सारी सुंदरता धोखेबाज है। दिस पोएम इज स्टोरी ऑफ ए नाइट, ये कविता एक नाइट की कहानी है। हु वॉज फॉलिंग इन फॉल्स लव ऑफ ए ब्यूटीफुल लेडी, जो एक सुंदर लेडी के झूठे प्रेम में पड़ गया था। सी वॉज हार्टलेस लेडी, वर्दहीन लेडी थी। सी हैड डिसीव्ड मैनी किंग्स, उसने बहुत से राजाओं को धोखा दिया था। प्रिंसेस, राजकुमारों को धोखा दिया था। एंड वॉरियर्स को, योद्धाओं को। सी ऑल्सो डिसीव्ड द नाइट एट आर्म्स, उसने हथियारों से सरदार को भी धोखा दिया। एंड लेफ्ट हिम लोनली, सैड एंड डिसअपॉइंटेड, उसे दुख, निराश और अकेला छोड़ गई। दिस वॉज द रीज़न, यही कारण है, दैट ही वॉज मूविंग एलोन इन द मिजरेबल कंडीशन, कि वह दयनीय स्थिति में अकेला घूम रहा है। ऑल्दो इट वॉज लेट इन द नाइट, ये भी देर शाम हो चुकी है। एंड नो बर्ड सिंग, और कोई चिड़िया गा नहीं रही है। तो ये पोएम आपको पसंद आई होगी। ओके, थैंक